निकलने वाला है। बाकी यार तुम चेक करो, बैक वाला टायर है यार। RS तो भागती क्या है ना भाई, ऊपर से बारिश गिरी है भाई, सुबह से टाइम ही नहीं मिला। मैंने बोला इस टाइम निकलते हैं अपना व्लॉग यार, चलते हैं अभी करते हैं। फोन पे लगा हुआ है। सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग एंड वीडियो। सो गाइस कैसी मेरी यूट्यूब फैमिली है, होप सब बढ़िया और अच्छे से होंगे। सो आज की व्लॉग की शुरुआत करें हम अपने RS से। तो गाइस फाइनली इसमें टायर डलवाना था, आपको मैंने बोला भी था टायर का इशू वगैरह आ रहा है, लीन मारने में भी प्रॉब्लम आ रही थी। तो मैंने बोला यार आज टायर डला ही देते हैं। तो देखते हैं यार भाई टायर कौन सा वगैरह पड़ता है। बाकी यार चेक करते हैं अभी जाके टायर कौन सा वाला अपने पास सही मिलेगा। तो बाकी यार RS तो भागती क्या है ना भाई, ऊपर से बारिश गिरी है भाई, सुबह से टाइम ही नहीं मिला। मैंने बोला इस टाइम निकलते हैं अपना व्लॉग भी कर लेते हैं, साथ में टायर वगैरह भी डला लेंगे और देखते हैं कौन सा सेगमेंट का टायर डलाएंगे। बाकी यार अभी एक दिक्कत और आ रही है, तो यार टूर एक लगाना है शादरा वाली साइड का, वहाँ से जाना भाई अपना पीर की गली है उस साइड भी। बाकी देखते हैं अगर प्रोग्राम होना इंशाल्लाह तो भाई ज़ियारत पे भी जाएंगे। फिलहाल भाई उन ज़ियारतों की वजह से मैं यहाँ पे पहुँचा और तुम सब भाइयों का प्यार है यार, थैंक यू सो मच भाई सब भाई के लिए भाई। तो भाई व्यूज़ वगैरह कम आ रहे हैं, तो बाकी यार व्लॉग यार चेक किया करो यार, बताया करो कि आप दिक्कत वगैरह आ गया। सेटअप वगैरह पूरा ले लिया यार, तगड़ा खर्चा हो गया भाई, सच बोलता हूँ। दिया भी यूट्यूब ने, यूट्यूब पे ही लगा रहा हूँ, लेकिन भाई यही चक्कर है कि भाई थोड़ा प्यार दिखाओ चचा। तो गाइस मेरे को एक भाई खुंदक चढ़ गई, पीछे एक बंदे ने ना भाई बिल्कुल पास में लाके बाइक खड़ी कर दी और आगे पीछे भी नहीं कर रहा यार, भले क्या बंदे हैं यार। तो फाइनली गाइस अभी पहुँचे हैं यहाँ पे। तो बाकी यार देखते हैं अभी फ्रेंड वगैरह है क्या, उसने बोलता कि भाई मैं पता करता हूँ टायर वगैरह का, तो उसको ले चलते हैं टायर के लिए। तो फिर मिलते हैं आगे आपको। तो फाइनली गाइस पहुँच ही गए हम अपने अपोलो के शोरूम में। बाकी यहाँ पे पता करते हैं टायर वगैरह का, तो फिर बाकी दिखाते हैं आगे आपको। हाँ आगे थोड़ा ना अंदर लेके जा रहा हूँ, नहीं अगर बोलते हो अंदर ही लेके चले जाता हूँ, अंदर ही लेके चले जाता हूँ। साले को बम से उड़ा दूंगा एक बार हाथ में आ जाए तो। टायर चाहिए था RS 130/70 R70। A few moments later. आगे लानी पड़ेगी टायर फीडबैक वाला। हेलो क्या हाल चाल यार, करो हाँ व्हीली मारेंगे भाई, अभी टेंशन थोड़ी ना है। बैक वाला टायर है। अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना। इसको पहले बर्न आउट मारूं, मैं खत्म ही कर दूं, है ना। ऐसे भी रहेगा तो प्रॉब्लम हो जाए, इससे बेहतर खत्म ही कर देते हैं। ये बिल्कुल मुक गया यार, लीन मारता ही नहीं है। मोड़ पे 2 बार स्लिप हो गया, मैं ऐसे हुआ। डाल दोगे ना, डाल दोगे? तो डालने में हमें कोई दिक्कत नहीं है। हाँ ये होता है कि जैसे हमें पिस्टन थोड़ा पीछे करते हैं ना, हाँ। एक बार हवा बन जाती है इसमें, हाँ फिर ब्रेक नहीं बनती है। तो क्या बनेगा फिर? ये ना जो इस तो काम करते हैं और हमसे ही टायर ये पावर शेयरिंग है नहीं। अच्छा ये पैसेंजर पीछे करते हैं, नहीं उड़ा लेगा 200 का वही ले लेगा। बाय ब्रेक नहीं बनती, ये चक्कर है। पिछली बार भी मैंने उससे डलाया था ना, 200 रुपया लिया था उसने। वो तो लेगा ही, ऐसे तो कोई लोकल बंदा नहीं खोलता है इसको, वही तो बोल, जानकारी है इसकी, वो ही खोलेगा। मशीन तो है आपके पास, सेम है खोलने का तरीका। मशीन तो है आपके पास, सेम है खोलने का तरीका। मशीन का क्या करना है, ऐसे ही खोल जाएगा, मशीन का चक्कर ही नहीं है। फिर क्या चक्कर क्या है? चक्कर इसका होता है ये है ना ब्रेक वाला, ये पावर ब्रेक है ना ये। हाँ जब इसका पिस्टन पीछे करते हैं ना, कई बार हवा बन जाती है इसमें। हाँ। नहीं फिर तो वो क्या बोलते हैं, मारने से ना ऐसे करेगा बंदा, फिर तो लग ही जाती है। देख लो जैसे आपकी मर्जी। हाँ लगा लो, डालो डालो भाई पैसा हो तो क्या कुछ नहीं हो सकता है। पहले इसको खत्म कर दूं टायर को, बर्न आउट मार के। Later. शुरू। तो गाइस फाइनली अपनी बाइक जो है वो खुलने जा रही, टायर जो है चेंज होने जा रहा है RS 200 में। तो बाकी यार अपोलो का ही डलाया भाई, आपको पता लीन वगैरह में सबसे बड़ी दिक्कत आती है, और ये हमारे गाड़ी के सबसे अखंड ड्राइवर। बाकी मैं बर्नआउट वगैरह मार था, वो पूरा नहीं हो पाया। जब हमें पेट्रोल वगैरह का दिक्कत थी, वो भाई मिला ही नहीं पेट्रोल। तो बाकी यार ये काम वगैरह हो रहा है, तो बाकी देखते हैं भाई। टायर क्या रेस वाली डाली हमारी वीडियो? नहीं कल डालूंगा, आज डालूंगा रात को, मतलब
ये कल आएगा व्लॉग। तो बाकी यार तुम चेक करो टायर की ग्रिप वगैरह भी कैसी बनेगी, तो फिलहाल चेक करो। तो भाई मैं सोच रहा पीछे वाला जो मरकाड है वो खोल देता हूँ। तो यार अभी देखते हैं क्या सीन वगैरह रहता है। बाकी यार आगे वाला टायर अभी ओके है, बाकी अपोलो वाला आगे भी डालूंगा। बाकी RS वाला जो पीछे वाला टायर है भाई, ये मतलब लीन के लिए सबसे बेहतर होता है। जब भी लीन मारता बंदा ना, उस टाइम बैक वाला टायर ही काम आता है। हाँ, तो बाकी यार अभी देखते हैं क्या सीन वगैरह रहता है। बाकी भाई बोर से थोड़ा खोलने वगैरह में दिक्कत आती है, मतलब आराम से खोलो भाई, अपनी शॉप है। तो गाइस मैंने KTM RC का टायर भी यहाँ पे ही डाला था, तो चक्कर था। तो अभी भाई मिलते हैं आगे ही आपको, तो कोई आधे घंटे के बाद तो भाई टायर देखते हैं कैसी लुक आती है। गाइस मैं सोच रहा था पीछे वाला पड़काड़ भी निकाल दूँ इसका, तो मिलते हैं आगे आपको। तो गाइस अभी ये टायर हो रहा है अपनी बाइक में, दूसरा डल रहा है तो वो अंदर पड़ा। बाकी ये रही मेरी हेलमेट और ये रही मेरी बाइक। देखो क्या हाल हो रहा है मेरी बाइक का। फिलहाल कुलदीप जी बताना चाहेंगे कुछ। बताओ कुलदीप भाई, कैसी फीलिंग हो रही है अपोलो H1 का टायर डाल के? बोल बोल। अच्छा, हमको सिखा रिया है। अच्छा, वो पीयूष वाली क्या बोलती रीडिंग करना, पीयूष वाली एक्टिंग करना। वो पीयूष मैंने कब की तो गाइस ये रही अपनी अभी जो इंस्टॉल होने वाला टायर। तो बाकी यार अभी देखते हैं अंदर लेके टायर, अभी टायर खोलेंगे तो बाकी अंदर ही दिखाते हैं आपको कैसे होता है क्या होता है। ये रहा अपना टायर जो अपोलो का डलने वाला है। तो बाकी यार तुम चेक करो। फिलहाल ये टायर था आपका जो आने वाला है। फाइनली गाइस यहाँ पे वाला टायर हमारा रिम में इंस्टॉल। तो बाकी यार अभी डाल के देखते हैं कैसा लगता है। तो बाकी यार चेक करो भैया, मेहनत करते हैं पूरी खतरनाक वाली। तो भाई जिसमें भी टायर डाला मैं तो भाई जिसको अपोलो H1 ही डालो। तो बाकी यार अभी टायर फिट करते हैं बाइक में, तो देखते कैसा लगता है। गाइस चेक करो अभी टायर हो गया इंस्टॉल। तो बाकी डाल के देखते हैं यार। गाइस चेक करो माउदियो बच्चों, टायर चेक करो कितना सोना। डाल दो, कर दो फिट इसको तुरंत। रहा नहीं जाता कुलदीप भाई से। कुलदीप भाई कोई बोलना चाहोगे? टायर डल रहा है, टायर बहुत अच्छा डल रहा है। स्पीड लगेगी, रेस लगेगी मेरी और इसकी, अब सब भी देखोगे। मैं नहीं मानता। भाई 220 पे कल हराया था आपको यार, शायद अच्छी तरीके से याद होगा। रेस देखेगा फिर पता हाँ, चल जाएगा। तो गाइस ये बंदा ऐसा था, कल फोन ही गुम करके आया था कि नहीं आया था? हाँ तो मिल गया था ना, किसने उठाया था? इधर देख के बोला किसने उठाया था? तो गिरा हुआ इंसान ही उठाएगा ना नीचे से। मिलते हैं यार आगे ही आपको, इसको फिट करा के। क्या मारूंगा? के पीछे क्या? नहीं बना रहा हूँ तेरे वीडियो। नहीं भाई कह रहा हूँ, इशारे से समझ ले। अरे वो क्यों नहीं इस साइड आ रही है? क्योंकि ठोका ना, बात तो सही है। मैंने जब ठोकूंगा खुद सामने आ जाएगा। क्या चीज? जो तू चाहता है वही आ जाएगा। मुंह से बोल। कुलदीप को ऐसा एक्सपीरियंस है इन कामों का। जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे। मदद करना है ना कुलदीप? क्या कितने साल का एक्सपीरियंस है तेरे पास? मारो हमको जिंदा मत छोड़ो साल। सिस्टम जो है जब मुझे एक्सपीरियंस तड़फ ही रह गई तेरे में ना। ये पैंचो नीचे से निकाल के ऊपर से मारूंगा ऐसे करके। बहुत बढ़िया। The next day. देखो तूने यहाँ से ही फोन करके पूछा आऊँ कि नहीं आऊँ? किया हुआ था फोन, डिस्काउंट भी दिखाई था। सो फाइनली गाइस अभी निकलते हम यहाँ से। टायर वगैरह हमने डला दिया। बाकी यार ग्रिप आपको चेक कराएंगे आगे जाके। तो भाई बाइक की जो हाइट है वो भी ऊंची हो गई है। और टायर मैंने वहाँ पे ही छोड़ दिया, उसको थोड़ी ना लाना था, इसको क्या कहते हैं? वो तो खत्म हो गया था। सो गाइस अभी चेक करो भाई, अभी पावर देखते हैं कितनी भाई ज़्यादा बजेगी। तो बाकी शुक्र है यार टायर वगैरह मेरे को डल गया, मेरे को कि नहीं मिलेगा लेकिन मिल गया, चलो अच्छी बात है। बाकी यार ये बंदा मेरे साथ था, इसको मैंने खजल किया, कम से कम आधा घंटा तोड़ दिया मैंने इसका। पता नहीं इसका मालिक कुछ बोलना नहीं चाहिए यार इसको। गाइस एक सीन और हुआ है भाई, पीछे वाले ब्रेक शू मेरे खत्म हो गए टोटली, वो भी नए डलाने हैं। तो बाकी ये तुम चेक करो यार बाइक की सोन। गाइस RS की दुनिया फैन है भाई, मैं भी था, मेरे को लगता था RS ऐसी वैसी नहीं है भाई, लेकिन भाई तबाही है जो भी है यार। इस सज्जन को क्या प्रॉब्लम है? इसको गप्पा चल जाएगा मेरे। उपरावा कहाँ जा रहा है? फोन पे लगा हुआ, इसको पता नहीं चल रहा बंदा कहाँ से जा रहा है। ठीक है निकलो फिर मैं। चल थैंक यू यार। शाम को आना तूने? देखता हूँ फिलहाल।
अभी बता नहीं सकते हम। गाइस यहाँ पे टायर वगैरह हमारा हो गया डन और हमने बाइक को भी कर दिया डन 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 डन। तो बाकी अभी चलते हैं घर पे ही। अभी गाइस एक सीन है उधमपुर में ना, पुलिस वाले पकड़ते नहीं, ऐसे कैमरा ऑन कैमरा लगा भी होगा ना भाई, ऐसा कुछ रुकाते वगैरह नहीं है। तो अभी चलते हैं बाकी घर पे ही यार, बाकी व्लॉग वगैरह शूट करते हैं रास्ते में थोड़ा थोड़ा। मोटा खर्चा हो गया यार, ठीक है, कम से कम 4-5 हज़ार रुपये का खर्चा ऐसे ही हो गया बाइक में। चलो बाइक ओके रिपोर्ट हो गई यार, बाकी मेरे को क्या चाहिए, बाइक मेरी ओके होनी चाहिए। तो बाकी ये रहा गाइस बिल, जो बिल कटा अपनी RS 200 का। तो बाकी यार चलते हैं अभी, तो बाकी यार चलते हैं अभी घर पे गाइस। अभी मेरा बिल उड़ गया, अभी बिल उड़ गया था मेरा। अभी गाइस मेरे भाई को भी मैंने लेके जाना।